कैसा है वो पैकिंग के बाद। ऊपर एक बॉक्स है, बॉक्स के अंदर क्या है? बॉक्स के अंदर एक बैक कवर है और कुछ गाइडलाइंस लग रही हैं। हाँ, कुछ गाइडलाइंस है, एक पिन है, इसे हम साइड कर लेते हैं और फ़ोन को बाहर निकालते हैं। डिज़ाइन तो प्रीमियम है, लुक अच्छा है। अब इसे ऑन करके देखते हैं।